नमस्कार दोस्तों। आस्था केसरी जो एक कप सिरप है, ये मुझे इतना सूट किया कि दिन भर में मुझे बहुत खांसी आती थी। और मेरा नाम लाल जी यादव है, मैं लखनऊ का रहने वाला हूँ। मैडम जी ने फ़ोन किया मुझे, रूबी नाम था उनका, और ये सलाह दी कि ये आप पीजिए और इसको पीने से मेरा पूरा का पूरा खांसी समाप्त हो गया। मैं बचपन से खांसी में मुझे आती थी। तो मेरे मित्रों, मेरे भाई और बहनों, मेरे देशवासियों, इसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ रहा है। तो आप लोग इसको लें और नियमित रूप से इसे पीजिए। और पीने का तरीका, 1 चम्मच निकाल के 3 चम्मच पानी में घोल के पीजिए, सुबह शाम पीजिए, आपका खांसी जड़ से समाप्त हो जाएगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।